सूखे हुए ग्रामीण इलाके में एक दुबला पतला और भूखा लोमड़ी भटक रहा है। उसका पेट तेज धूप के खिलाफ बेताबी से गड़गड़ाता है, मानो रहम की गुहार लगा रहा हो। सूरज सिर पर तपा रहा है, उसकी भूख को और बढ़ा रहा है, जबकि वह खाली क्षितिज को देखता है और केवल निराशा पाता है। उसकी तेज भूख की आवाज सुनसान विस्तार में गूंजती है, भूख और निराशा का एक शोकपूर्ण संगीत बनकर। धूप से नहाए एक अंगूर के बाग में लोमड़ी की नजरें ऊपर चमकते रसीले और पके अंगूरों के एक लुभावने गुच्छे पर टिक जाती हैं। अंगूर रसीले और पके हुए, सूरज की गर्मी में गहनों की तरह चमकते हुए उसकी पहुंच से बस थोड़ा दूर लटक रहे हैं। लोमड़ी का मुंह उन रसीले अंगूरों को देखकर पानी पानी हो जाता है, जो उनकी अटूट आकर्षण का मुख्य प्रमाण है। धूप से सराबोर अंगूर के बाग में लोमड़ी एक हास्यपूर्ण और बेताब नृत्य करती है। उसके पंजे उन रसीले अंगूरों तक पहुंचने की कोशिश में बार बार उठते हैं, जो उसकी पकड़ से बस बाहर हैं। हर छलांग नाकाम रहती है, फिर भी हर असफल प्रयास के साथ उसकी दृढ़ता और भी प्रबल हो जाती है। वह गोल गोल घूमता है, झुंझलाहट में डीले पत्थरों का सहारा लेकर बार बार अंगूर तक पहुँचने की कोशिश करता है, लेकिन हर बार असफल रहता है। अंगूर अब भी उसकी पहुंच से बाहर है, जिससे उसकी बेताबी बढ़ती है और वह सूरज के नीचे और जोर से प्रयास करता है। अंगूर के बाग की छांव में थकी हारी और पराजित लोमड़ी अपनी सांसें समेटने की कोशिश करती है। उसकी प्रतिष्ठा उन अंगूरों की चिढ़ाने वाली पकड़ से आहत हो जाती है। अंगूरों पर एक आखिरी नाराज नजर डालते हुए, जिन्होंने उसे मात दे दी है, लोमड़ी जिद्दी अंदाज में उठती है और अपनी असफल महत्वाकांक्षा की धूल झाड़ देती है। एक शांत स्वीकृति के क्षण में लोमड़ी उपेक्षा भरे अंदाज में हम्फ कहती है। शांत देहात में एक लोमड़ी अपनी झबरीली पूंछ ऊंची रखकर इठलाती हुई दूर चली जाती है। एक चालाक मुस्कान के साथ लोमड़ी खुद को समझा लेती है कि वैसे भी अंगूर शायद खट्टे ही होंगे और मेरे समय के लायक नहीं थे। मुझे उनकी चाहत ही नहीं थी। जैसे ही सूरज क्षितिज के नीचे डूबता है, लोमड़ी की परछाई जमीन पर फैल जाती है। फीकी पड़ती रोशनी में एक अकेला आकृति, एक क्षणिक आत्मचिंतन में लोमड़ी अंगूरों के बाग की ओर एक आखिरी नजर डालती है। उसकी आंखों में एक मौन विदाई उकेरी हुई है। एक अंतिम दृढ़ कदम के साथ लोमड़ी क्षितिज के पार गायब हो जाती है, उस दुनिया को पीछे छोड़ते हुए जिसे वह कभी जानती थी।